तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टिप्स की पुकार में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों कैसे अगर जो है आप लोग के फ़ोन पर कभी भी कॉल आता है तो जो आपका रिंगटोन होता है वो अच्छे से सुनाई नहीं देता है। ठीक है, काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम आती है। बट दोस्तों, उनको ये नहीं पता होता कि कैसे जो है हम अपने रिंगटोन को जो है सही से सेट करें। ठीक है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कैसे आप लोग अपने जो है यहाँ पर अपने मतलब रिंगटोन का जो साउंड है कैसे आप लोग उसे अच्छे से ठीक कर सकते हैं, ताकि दोस्तों कॉल आए तो आपको प्रॉपरली जो है अच्छे से सुनाई दे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को दोस्तों लाइक करना मत भूलिएगा, एंड चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन में दबाइएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, ये वीडियो हम जो है रात में शूट कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए जो है यहाँ पर अगर आपको अच्छे से दिखाई नहीं देगा तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग यहाँ पर जो है मैं जैसे बताऊँगा आप लोग समझ लीजिएगा। ठीक है, आइए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। तो सबसे पहले करना क्या दोस्तों, जो आपकी यहाँ पर बगल में जो आपकी मतलब जो यहाँ पर साउंड वाली जो आपको वॉल्यूम वाली जो आपका जो बटन होता है, ठीक है, आपको पता होगा वॉल्यूम वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर आएंगे तो आपको जो है यहाँ पर टू डॉट का ऑप्शन आएगा। ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये जो आपका होता है ये होता है आपके रिंगटोन का ऑप्शन। ठीक है, तो आपको सिंपल दोस्तों करना क्या है, आपको इस पर क्लिक करके और देख लेना है यहाँ पे मेरा जो रिंगटोन वाला ऑप्शन है वो मतलब जो है कम तो नहीं, अगर ये इतना कम रहेगा तो दोस्तों यहाँ पर नहीं होगा, तो आपको इसे बढ़ाकर ऊपर कर देना है। ठीक है, ऊपर करना तो ये पूरा बढ़ जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर सिंपल यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको सीधे जो है अपने चले जाना है सेटिंग्स में। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग्स में अपने आना है, और सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है रिंगटोन। और जैसे दोस्तों यहाँ पर आप लोग जो है रिंगटोन लिखेंगे ना, आ जाएगा, और यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे भी आपको अपने रिंगटोन को यहाँ से आपको ऑन कर देना है, और यहाँ पर नीचे जो आपको यहाँ पर रहेगा ये इस तरीके से ऑन कर देना है। उसके बाद दोस्तों जब भी कॉल आएगा ना तो आपको अच्छे से प्रॉपरली जो सुनाई देगा रिंगटोन। ठीक है, तो इस तरीके से कर सकते हैं। ठीक, तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।